प्रकृति की सबसे नया खूबसूरत पंछी टेलर बर्ड आप जिसे देख रहे हैं, ये अपने चोंच से इतनी सुंदर घोंसले बनाती है कि उसकी संरचना हम लोगों की कल्पना से बाहर है। आप देखें इस टेलर बर्ड को किस तरह से फुदकती है और कैसे अपने घोंसले का निर्माण करती है।